आज मैं आया हूँ, ये जो पीसी है इसमें हमको जो काम है वो ये जो 8 GB की रैम है ये हमको इसमें अपडेट करनी है। वैसे तो ये पूरा पीसी चालू है, सिर्फ इसमें जो रैम है वो 4 GB की है। तो 4 GB की रैम निकालेंगे, उसमें ये 8 GB की रैम लगाएंगे ये पीसी में, और इसकी जो 4 GB की रैम निकलने वाली है वो जो है वो ये पीसी में लगाने वाले हैं। इसमें रैम जो है वो 4 GB की है, तो इसमें 8 GB की रैम लगाएंगे, इसकी जो 4 निकलेगी वो सेकंड पीसी में लगा देंगे। तो अभी इसमें जो रैम लगी हुई है ये 4 GB की ज़ियोन की रैम लगी हुई है, ये हटा देंगे और उसके जगह पे ये न्यू वाली रैम हम लोग इसमें इंस्टॉल कर देंगे। तो अभी ये जो रैम थी वो इसमें लग चुकी है और पीसी को मैंने चालू भी कर दिया है, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये जो रैम है इंस्टॉल्ड रैम 8 GB। तो अभी ये जो पीसी था ये पीसी का काम तो कंप्लीट हो गया है। अभी वो जो सेकंड पीसी है उसमें ये जो 4 GB की रैम हमने ये वाले पीसी से निकाली है उसको उसमें ऐड कर देंगे। उसमें ऑलरेडी 4 GB है, ये जो 4 GB है ऐड ऑन करेंगे तो वो जो पीसी है उसमें भी 8 GB की रैम हो जाएगी। तो ये जो पीसी था इसको हमने बाहर निकाल दिया है, अभी इसको भी ओपन करेंगे और इसमें भी रैम डाल देंगे। तो अभी ये जो पीसी है उसको ओपन कर दिया है, उसमें ये वाली रैम लगी हुई है 4 GB की, तो इन दोनों को लगा देंगे और इसको भी 8 GB कर देंगे पीसी को। तो अभी हमारा जो पीसी था वो चालू हो गया है। तो अभी जो हमारा यहाँ पे काम था मतलब खाली सिर्फ रैम ही डालना था एक पीसी में, तो अभी यहाँ पे हमारा काम कंप्लीट होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंप्लेंट पे। जय हिंद।